क्या है ये? नहीं पता। यहाँ पर देखते हैं कुछ है या फिर इसको हेल्प करने के लिए। ओह! ये तो परफेक्ट बॉस। वेरी नाइस। ये देखो रोड। ओह! नो, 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 यहाँ से नहीं गिराएँगे हम, बहुत ऊँचाई है। इसको हेल्प कर देते हैं। उठ जा, उठ जा, उठ जा, उठ जा। वॉव! ओह! इसको निकालते हैं। वॉव गाइस! वेरी नाइस। ये देखो, ये तो चल रहा है। ओह! नो, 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 नो। वॉव! बेबी। ओए परफेक्ट बस, जीप, वाओ, बाइक, कंटेनर ट्रक, ऑटो, ओ हेलीकॉप्टर, वाओ, ट्रेन। हे, ओके इसको लेते हैं और ट्रेन के सिल पार्ट पर बिठा देते हैं इसको। पुम, वाओ, कैसा लग रहा है? और हुई, जैसे भी टूटा हुआ, पुम, वाओ, जैसे भी ठीक हो गया। ओके, और इसको पुम। ओ नो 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 नो, कैसे बन गया? वो बेबी, और इसके ऊपर ये देखो रोड। वाव, ट्रेन। ओ, और एक ट्रेन। ओ धक्का हो जाए। नो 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 नो। ओ वाव, कुछ नहीं हुआ। ओके, तो चलो यहाँ से कुछ निकलते हैं। वाव, ये क्या? ओ हो, वाव, परफेक्ट बास, वेरी नाइस। तो इसको हम वहां रखेंगे। और ये देखो, और इसे तो वाह, ओ हो हाय। और देखते हैं कुछ है या फिर नहीं। ओ सबसे बड़ा डंपर चाहिए हमें। ओ ये तो साइकिल। तो चलो इसको वहां रख के यहाँ पर मिट्टी दे देते हैं। वाह, ओके, इसको फिर से वहां छोड़ते हैं। ओ नो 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 नो, कुछ तो नहीं हुआ। चलो फिर से देखते हैं। ट्रेन को हमें गिराना है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ डंपर मिल जाए। वाह, फाइनली डंपर मिल गया। तो चलो इस डंपर को वहां रखते हैं और ट्रेन को गिराते हैं। ओ आप ट्रेन ओ ओके, इसको छुटा यहाँ से। ओके, ओ नो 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 नो। ओ वाह, यहाँ से तो निकल गया। चलो फिर से हम ट्राई करते हैं। ओ वाह, ट्रेन को हमें गिराना है। हो वही रिमोट। पुम, वही, ओ इसको, वाह, ये देखो कैसे डांस कर रहा है। बम बम, ओई नो नो नो, हेलीकॉप्टर। इसको उड़ाते हैं, चलो। उई, यहाँ पर काम चल रहा है, वहाँ लैंड करते हैं। और वाह, ये देखो दो चाका। ओई, घूम रहा है, ये देखो। वाह, ये भी घूम रहा है। सब्सक्राइब करो इस चैनल को जल्दी, और ये देखो। वाह, तो इसको निकाल दे। ओ वाह, ये भी। ओ देखो, वाह गाइस, इतना बढ़िया जेसीबी, वेरी नाइस। तो चलो यहाँ पर खुदाई करते हैं और कुछ मिलता है या फिर नहीं। ओ ये क्या? वाह, ये तो चलो यहाँ पर क्लीन करते हैं। वाह, ये तो हाउस, बहुत बढ़िया। ओके, यहाँ पर रखते हैं और चलो खुदाई करते हैं। नो नो, हैंड भी काट। ये देखो रोड। वाह, क्रेन हेल्प करेगा। चलो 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 चलो, हेल्प कर। ओ ये भी गिर गया है। वाह, ओ आ गया फिर से। ओके ओके ओके, इसको हम वहां रखेंगे। और यहाँ से हम, ये क्या है? चलो देख। वो ये तो मिक्सर ट्रक है। वाह, ये देखो, इसको क्लीन कर दिया हमने, वहां रखते हैं। और देखते। वो ये क्या? हो वाह, जैसी भी। और इसको पुम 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 पुम। ओ हो, क्लीन हो गया। ओके ना है, तो चलो और कुछ निकलते हैं यहाँ से। वाह, ये क्या? लगता है तो बहुत बड़ा क्या मिल रहा है। ट्रेन गिर जाएगा। तो चलो देखते हैं। शायद हमें ट्रेन अगर इससे गिर जाता है ना, तो आपको बहुत बड़ा एक सरप्राइज मिलेगा। वाह, ये देखो, ये तो सुपर बाइक। वाह, रेसिंग का। तो शायद ट्रेन गिर जाएगा। इसको हम वहाँ से पुम करेंगे, ठीक है। यहाँ से पुम। ओ नो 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 नो, ट्रेन तो नहीं गिरा। फिर से ट्राई करते हैं इसको हम। ओ वाह, ये देखो, ट्रेन यहाँ से एक आ रहा है और वहां से एक आ रहा है। और तुम सब्सक्राइब करो और देखते हैं क्या है। सब्सक्राइब करो। वो वाह कुछ तो नहीं हुआ। तो चलो फिर से वही खाओ। ओहो, ओके। और ये क्या? वाह, इतना बड़ा डंपर। ओ वेरी नाइस। ओ इसके अंदर मिट्टी भर गया। ओके, इसको क्लीन करते हैं। ये देखो। ओके, और यहाँ क्या है? ओ हैं, ये क्या हो सकता है? बताओ बताओ, जल्दी कमेंट करो। ओ स्कूटर, वेरी नाइस। ये देखो,
सामने का डिजाइन देखो बहुत बढ़िया। तो इसको हम कहाँ रखेंगे, यहाँ रखेंगे, और इस डंपर ट्रक को हम वहाँ, दोनों एक साथ छोड़ेंगे। अब क्या होने वाला है देखेंगे, ठीक है। तो ओ नो नो, ओ ओए रुक जा। ओके, और यहाँ पर देखते हैं, ओ हैंड, वेरी नाइस। तो चलो इससे मिट्टी खुदाई करते हैं और कुछ मिलता है। ओ वाओ एलिफेंट। तो चलो इसको छोड़ते हैं। ओए ये डांस कर रहा है, क्या करता है, चलो। ओहो हो, ये तो सेकंड ट्रेन के ऊपर। ओ ओ वाओ ये डांस कर रहा है। ये देखो हमारे हाथ को तुझे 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 ओ गोल गोल घूमता है। और ये देखो ट्रक, ये देखो जेसीबी। और सबसे पहले हम इस बाइक को यहाँ पर, वाओ ये देखो रेसिंग बाइक। तो हम दो कर वहाँ रखेंगे, और उसके बाद ये देखो इसको हम यहाँ पर नहा देते हैं। ओ ओ ओ वाओ ये देखो, वेरी नाइस। ओके, और उसके बाद हेलीकॉप्टर को चलो क्लीन करते हैं, वॉश करते हैं। ये देखो, वाओ लेकिन यहाँ पर मिट्टी तुरा है, कोई बात नहीं, उसको वहाँ पर रख लेते हैं, हम बाद में फिर से धो देंगे। और ये देखो, ये मैंने कहा था ऑयल टैंकर, देखते हैं ऑयल टैंकर या फिर वाटर टैंकर। वाओ ये तो ऑयल टैंकर निकल गया, वेरी नाइस। ओके, मेरा भी बात लग गया यार, मैं भी बहुत, वो ये तो लैम्बोर्गिनी होगा शायद। तो चलो देखते हैं। तो वाह ये तो लैम्बोर्गिनी है, वेरी नाइस। तो इसको भी हम क्या करेंगे, वहाँ पर रखेंगे। और ओ नो नो, एलिफेंट को चलो दो कर देखते हैं। एलिफेंट एलिफेंट, इसको, वाओ हो हो, वेरी नाइस, पिंक कलर में। तो इसको हम वहाँ रखते हैं। और ये देखो, ये तो बाइक 4 व्हील्स का आता है। आप लोग इस चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो जल्दी। और इसको हम वहाँ रखते हैं। और ओके, इसको लेकर चलते हैं, हम बहुत दूर चलेंगे आज हम। बुम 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 बुम। ओ यहाँ कहाँ आ गए, ओ ट्रेन भी चल रहा है यहाँ पर बीच में, वेरी नाइस ट्रेन। और ये देखो, और यहाँ पर क्या है, ओ हाय हाय, ओए ये देखो डांस कर रहा है। तो ओके ओके, ओ हो, इसको हम उठा कर वहाँ पर रखते हैं। और ये देखो ट्रेन आ रहा है और यहाँ पर डांस करेगा, ये डांस कर रहा है। ओ नो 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 नो, ओए ओए ट्रेन कैसे जाएगा, ओ वाव ट्रेन तो चला गया, वेरी नाइस। ये देखो, ओके ये देखो, गुड मॉर्निंग गाइस, वाव ट्रेन, वेरी नाइस। इतना धीरे क्यों आ रहा है, स्पीड दे। ओ फाइनली स्पीड हो गया। और उसके बाद ये देखो हमारा रैंप छोटा सा, वाव क्रेन, ओ नो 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 नो, ओ यहाँ से यहाँ गिरेगा। ओके, तो चलो यहाँ पर देखते हैं कुछ है या फिर नहीं। ओ वाव चक्का घूम रहा है, शायद यहाँ पर कुछ बहुत बढ़िया, ओ बाइक वहाँ से वहाँ गिरेगा। तो चलो इसको वहाँ से उठाते हैं। और वाव ये तो सुपर बाइक है यार, लेकिन कोई ड्राइवर नहीं, इसको बुम, ओ गिर गया गिर गया। ये तो नहीं चल पाएगा। यहाँ पर देखते हैं कुछ है या फिर नहीं, हमें ट्रेन को गिराना है, ठीक है। वाव ये क्या, ओह तो इसको चलो निकालते हैं यहाँ से। और ओ गिर गया, वाव, ओ नो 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 नो, ये ओए ओए कैसे जा रहा है, ट्रेन को धक्का मार, ओए नो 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 नो, ट्रेन को धक्का मार देगा। ओके, तो यहाँ से गाड़ी आके यहाँ से जाके वहाँ धक्का मारेगा, ठीक है। तो चलो यहाँ से निकलते हैं, हमें चाहिए एक ट्रक। तो ये क्या है, ट्रक है शायद। ओ नो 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 नो, ये तो बास निकल गया, वेरी नाइस, सुपर बास। तो इसको हम वहाँ से फूम करेंगे, ठीक है। तो चलो यहाँ पर 1 2 ओ 3 कहने से पहले चला गया, फिर से देखते हैं। 1 2 3 गो। ओ नो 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 नो, ये देखो गिर गया। हम आपको ट्रेन दिखाएंगे, ये देखो ट्रेन का चक्का भी घूम रहा है, कोई बात नहीं। तो चलो इसको उठा देते हैं। और ये देखो चल गया, इसको हम बाहर करते हैं। और बहुत मज़ा आने वाला है, वीडियो को पूरा देखो। आप लोग इस चैनल को जस्ट सब्सक्राइब करो, जल्दी सब्सक्राइब करो, और इस वीडियो को लाइक करो। और यहाँ पर देखो कुछ, ओ नो नो नो, देखते हैं यहाँ पर क्या है। ओ वाइट कलर का, ये वाव, ओ रैबिट, वेरी नाइस। तो चलो इसको वहाँ से निकालते हैं, शायद इसको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो गया होगा।
और इसको यहाँ पर ये देखो हमने इसको ऑन कर दिया और ये देखो अब चलेगा। ओ वाह, तो यहाँ से गाड़ी जाके उसको धक्का, ओए नो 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 नो, ओए रुक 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 रुक, अरे ट्रेन को धक्का मार दिया इसने भी, वहाँ रुक तो ठीक है। और ओ इसको हम देखेंगे कैसे डांस करता है। वही वाह, ओए गिर गया, ओके वाह। अब इस ट्रैक्टर को हम देखेंगे, इसको हमने बनाया, तो देखो इसको, ओ वाह, ये देखो, ये है। और देखते हैं ओ इसको देखेंगे, इसका खान देखो, तो खरगोश को हम वहाँ रखेंगे। वाह, ओए ये भी आ रहा है आरसी कार चलाने। ओ ये देखो एरोप्लेन, एरोप्लेन को हम देखेंगे रिमोट से। नो नो नो, हम इसको, ओ वाह, ये देखो। और देखते हैं, ओ इसको देखेंगे कैसे ये डांस करता है। ये देखो, ओके वाह, ये भी डांस कर रहा है। और इस आरसी कार को देखेंगे, ये देखो रिमोट। ओ ये तो ऑफ रोडिंग का है, तो चलो इसको, ओए वाह, चक्का भी घूमता है। ओए गाइस, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करो, मैं आपको सारा दिखाऊंगा। सब्सक्राइब करो, वीडियो को जल्दी लाइक करो। और ये देखो जेसीबी को हम बाद में देखेंगे, इसको देखते हैं ये क्या है। वाह, ओ ये भी डांस करता है, ओके। और फ्रॉग, इसको भी देख लेते हैं, इसको हम वहाँ रखेंगे। वाह, ओ नो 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 नो, ओके। और वाह, इसको भी देखते हैं कैसे डांस करता है। वाह, ये भी डांस कर रहा है, ये देखो। और इसको देखते हैं, ये देखो जेसीबी, और ये देखो रिमोट। तो चलो जेसीबी को चला कर देखते हैं। वाह, ये देखो, ओ नो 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 नो, ओए ये मार देगा, ओए सच में मार दिया यार, ओके। और ओ बेबी, ये कुछ नहीं करता। और ये देखो अब तो शेर आएगा, शेर मैदान में उतर चुका है, ये देखो। गाइस सब्सक्राइब करो जल्दी, सब्सक्राइब। और देखते हैं ओ एलिफेंट को भी देख लेते हैं। नो नो नो, वानर को फिर से देखेंगे हम। ओ ये भी डांस करता है, उई गिर गया, ओके। वाव, इस आरसी कार को देखेंगे। वाव, सबसे बड़ा कार है यहाँ का, ये देखो। और इसको चला कर देखते, उई ओ ओके। वाव, ओ उई ओके। और देखते हैं, इसको देखते हैं, चलो इसको हम वहाँ रखेंगे। वाव, ये भी डांस कर रहा है। और ओ कमल को भी देखते हैं, ओ हो, ये भी जा रहा है। तो गाइस सब्सक्राइब करो, काऊ देखो सब्सक्राइब करो, एलिफेंट को हम आपको दिखाएंगे, सब्सक्राइब करो। वाव, ये देखो। और एलिफेंट को आप देखते हैं, ये देखो। और क्या है, चलो सारा देख लेते हैं। ओ इस बेबी को देखते हैं नेक्स्ट, और कुछ नहीं है बेबी, ये देखो। वाव, तो सब्सक्राइब करो इस चैनल को और वीडियो को जल्दी लाइक करो, सब्सक्राइब जरूर करना। नेक्स्ट वीडियो ऐसे देखने के लिए सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय।